चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ हमारे जयपुर के एयरपोर्ट के बारे में। आज मैं बताऊंगा कि जयपुर के एयरपोर्ट से कैसे एरोप्लेन्स आती हैं और कैसे लैंडिंग करती हैं। तो चलिए देखते हैं। देखिए हमारी एरोप्लेन आ रही है। देखिए देखिए देखिए, देख सकते हैं आप। वो उतर गई, देखिए देख सकते हैं आप। देखिए एक और एरोप्लेन आ गई है, देख सकते हैं आप इसे गौर से। देखिए आप, ये लैंडिंग करने वाली है और अब ये लैंडिंग करने ही वाली है और ये लैंडिंग कर गई। वो जा रही है। ये हमारा यहाँ शानदार का नज़ारा है एरोप्लेन का। यहाँ पर आप एयरपोर्ट शानदार दिख रहा है, जैसे आप देख सकते हैं। ये जयपुर का एयरपोर्ट है, खतरनाक दिख रहा है, जैसे बिल्कुल शाइन करता हुआ चमकदार देख सकते हैं। बिल्डिंग्स है, पीछे पहाड़ है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है। मैं जैसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ऊपर का आसमान भी क्लियर है, तो सूरज है।
avant tout, faut bouger la tête.